गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल संदेश में। आप लोग तो कैसे हो सब लोग? आशा रखती हूँ कि सभी लोग बहुत बहुत अच्छे हो। और मैं थोड़ा बहुत बिजी हो गई हूँ, जिसकी वजह से मैं कंटिन्यू और वीडियो नहीं डाल पा रही हूँ। तो के लिए आपको मेरे चैनल को फॉलो करना होगा। तो ठीक है, छोड़िए वो सब बात छोड़िए। तो आज मैं सोचा कि आपके सब लोगों का फेवरेट एक चैलेंज जो है स्नीज चैलेंज लेके आ जाओ विथ क्या बोलते हैं इसको, कागज। इसको अच्छे से फोल्ड करके उसके बाद इससे स्नीज करेंगे। तो देखते हैं क्या होता है। ये सब कुछ से मैं कर लिया, बट इससे नहीं किया मैंने अभी भी। तो मैं सोचा कि इसको इससे थोड़ा सा कर लूं, देखती हूँ कैसा होता है। अभी भी नहीं हो रहा है। तो सभी लोग बोलो कि कैसे हो, प्लीज कमेंट करके बोलना कि आप लोग कैसे हो। मैं नहीं कर पा रही हूँ भाई। हो गया है। ठीक है, ट्राई करती हूँ। बहुत अच्छा लग रहा है। मेरे साथ ऐसे क्यों होता है? चला गया तो इसके लिए बाहर आना पड़ा। ओह, एक बार मैं हैंकी यूज कर दिया। ओह, सॉरी।
बहुत एक्चुअली क्या है ना, कोल्ड हो गया है मुझे। जल्दी जल्दी बहुत 2 दिन 3 दिन से मैं बहुत नहा रही हूँ, इसलिए बहुत कोल्ड हो गई है। और कोल्ड होने के बाद नाक में इतना कितना कैसा कैसा हो रहा है, तो स्नीज करने पे भी ना इतना आराम हो रही है। दूर दूर। सॉरी, और नहीं होगा, बहुत हो गया। बाय बाय। मेरा एक्सट्रीम लेवल हो गया ये। ओके बाय बाय। अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।